आशुतोष सर, आशुतोष सर। Proper AV mode on your TV and then power on your box. Your Tata Sky box is not receiving signal. जिसको हम सजाने वाले हैं ये वही है जो आल्टीना का सिग्नल नहीं आ रहा था। अब इसको हम हमारा मैकेनिक जो है विकास जो सर्विस करते हैं वो भाई जी अगर पता नहीं है हिंदी में जो आता है वही बकते हैं। अब इसको सिग्नल ठीक करेंगे। ये जो सेटेलाइट फाइंडर है फ्रेंड हीरो सेट का, ये टाटा स्काई जो टेक्नीशियन होते हैं उनके पास ये होता है। ये मार्केट में ज़्यादातर मिलता नहीं है। अगर आपको ये वाला चाहिए सेटेलाइट फाइंडर तो मेरे को नीचे कमेंट करके बताइए, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ये वाला सेटेलाइट फाइंडर का लिंक डाल दूँगा। भाई ये क्या चीज़ है? भाई ये यूरी SM 999 ये सभी डिश के लिए काम में आता है। ये डिजिटल सेटेलाइट फाइंडर है फिर। इसमें क्या करते हैं सिग्नल लेके आते हैं? जी जी जी। अच्छा, आपको कैसे पता चलता है सिग्नल कहाँ से आ रहा है कहाँ से नहीं? बिल्कुल आप एक सही क्वेश्चन किए हो। जब भी हम कभी भी नया अगर टेक्नीशियन होते हैं हम तो कई बार हमको पता नहीं चलता किस डायरेक्शन में सिग्नल आता है। तो हमको क्या करना पड़ता है, अभी तो सभी स्मार्टफोन में कंपास आ रहा है, उसमें हम पहले जो अभी तो फिलहाल हमारे पास मोबाइल नहीं है, ये सेटेलाइट फाइंडर से आपको डेमो दे रहा हूँ। इसमें कंपास निकालना है मोबाइल में, फिर इसको यहाँ पर ऐसे रख के पहले टाटा स्काई को सेट कर दो। ठीक है। सेट किए हुए टाटा स्काई को सामने ऐसे रख के इसको स्क्रीनशॉट कर दीजिएगा। स्क्रीनशॉट करके इसको एडिट करके नीचे टाटा स्काई लिख लीजिएगा जो फोटो में। आप बाद में इसको देखकर भी पता लगा सकते हो। और कभी कभी क्या होता है कि हम कभी भी सिग्नल सेट करने जाते हैं तो हमको डायरेक्शन पता नहीं चलता, इसीलिए उस टाइम में हम जो डायरेक्शन था हम स्क्रीनशॉट मारे थे इसी को हम यहाँ पर मैच करके देख सकते हैं एंटीना कितने कौन सा डायरेक्शन में है, और हम मोबाइल में ही पता लगा सकते हैं। ठीक है। एग्जैक्टली पता नहीं चलता लेकिन थोड़ा थोड़ा तो पता चल जाता है ना कहाँ से डायरेक्शन आ रहा है कहाँ से नहीं। भाई ये क्या चीज़ है, ये क्या कर रहे हो आप? भाई ये जो है सेटेलाइट फाइंडर है, ये टाटा स्काई का, इसमें TPP वगैरह सब सेट होता है। देखिए सिग्नल है लेकिन नीचे सिग्नल नहीं बता रहा है। इसका प्रॉब्लम क्या हुआ है मैं आपको फाइंड करके दिखा रहा हूँ। इसमें भी ठीक ठाक ही है, देख सकते हो सिग्नल है लेकिन कम से कम ये 13 से 14 dB सिग्नल आता है। इसमें अभी 12 dB सिग्नल है। फ्रेंड कभी कभी सिग्नल नहीं बढ़ता है। सिग्नल नहीं बढ़ने के कारण ये हो सकता है कि आपका LMB अगर बहुत पुराना हो जाता है तो कभी कभी क्या होता है कि ज़्यादा सिग्नल नहीं आता है, ये भी प्रॉब्लम होता है। अभी सिग्नल नहीं बढ़ रहा है, इसका कारण ये है कि LMB बहुत पुराना हो गया है, इसीलिए थोड़ा सिग्नल थोड़ा कम कैप्चर करता है। ठीक है। क्या सर आप दूसरा LMB लगाओगे क्या? नहीं, ये वाला LMB आराम से चल सकता है। टाटा स्काई में कोई दिक्कत नहीं है। 80% हो गया।
देखिए फ्रेंड, मैं आपको एक बार एलएमबी होल्डर का रिव्यू देने के टाइम बताया था कि कभी कभी जंग लग के स्क्रू खोलता नहीं है। देखो अभी ये टूट चुका है, खोला नहीं है। लेकिन इसका प्रॉब्लम क्या है अभी आपको दिखाता हूँ। नीचे सिग्नल क्यों जा नहीं पा रहा है। यहाँ जो कनेक्टर लगता है फ्रेंड, ये जो होल्ड है यहाँ का अंदर का कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, इसीलिए ये प्रॉब्लम आ रहा है। देखिए इसके लिए हमको क्या करना पड़ता है, कैमरा ले, इसको थोड़ा सा इस टाइप का कुछ ऐसा कर देना है। अभी ये एलएमबी चेंज करना चाहिए लेकिन हम चेंज नहीं कर रहे। ये हम मेरा स्टाइल का ये जुगाड़ है। देखिए नीचे सिग्नल ज़रूर आएगा, देख लेना। कुछ इस टाइप का किया हूँ, देख सकते हो। कुछ इस टाइप का बेंड कर दिया हूँ। नीचे चल के आपको दिखाता हूँ कि सिग्नल आ रहा है या नहीं। चलो चलते हैं नीचे, देखते हैं सिग्नल आ रहा है कि नहीं। हमारा गुरुजी जो है वो देख सकते हो फ्रेंड, सिग्नल आ चुका है लेकिन एलएमबी खराब नहीं था। एलएमबी का कनेक्टर की जगह में प्रॉब्लम था। आपको जो ट्रिक मैं बताया हूँ वो ट्रिक आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक होता है। फ्रेंड सूरज ढल चुका है, हम काम खत्म करके घर लौट रहे हैं। ठंडा बहुत है भाई, तो क्या करेंगे, जा रहे हैं अभी। बहुत ठंडा लग रहा है। फ्रेंड मेरा यहाँ ज़्यादातर शाम के टाइम में बहुत ज़्यादा काम आता है, क्योंकि यहाँ पर जिस जगह में हम रह रहे हैं ये हमारा वुडनेस फैक्ट्री बड़माल है। और यहाँ पर क्या होता है कि जो जॉब करते हैं वो शाम को लौटते हैं, इसके लिए हम लोग शाम को फोन करते हैं तो शाम को जाते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि डिटेल्स से रिलेटेड वीडियो ऐसे ही लाता रहता हूँ। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।